एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज हम बनाएंगे बहुत ही चटपटे से पकौड़े, वो भी बिल्कुल आसान तरीके से। फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे आलू और प्याज के चटपटे से पकौड़े। तो चलिए फ्रेंड्स, बनाना शुरू करते हैं। आलू और प्याज के पकौड़े बनाने के लिए हमने क्या क्या लिया, चलिए देखते हैं। फ्रेंड्स, हमने लिया आलू, जिन्हें हमने छील करके इस तरह से कद्दूकस कर लिया, ये देखिए। और हमने आलूओं को 3-4 पानी से अच्छे से वॉश कर लिया, जिससे कि जो आलू का स्टार्च है वो निकल गया है। और हमने लिया है प्याज, जिसे हमने बारीक इस तरह से स्लाइसेस में कट कर लिया, ये देखिए फ्रेंड्स। अदरक को भी हमने कद्दूकस कर लिया है। हरी मिर्च को कट कर लिया है। और हमने लिए हरी धनिया। अब हम सबसे पहले लेंगे एक बाउल में डालेंगे प्याज। फ्रेंड्स, प्याज हमने डाल दिया। प्याज को हम इस तरह से हाथों से थोड़ा सा मसल देंगे, जिससे कि जो प्याज हमारा है वो अलग अलग हो जाए। इस तरीके से हम आलूओं को अच्छे से मसल लेंगे, ये देखिए फ्रेंड्स। प्याज हमारा बिल्कुल अच्छे से अलग अलग हो गया है। अब इसमें हम डालेंगे आलू, जिन्हें हमने कद्दूकस कर लिया है। आलू भी हमने डाल दिए। अब इसमें हम डालेंगे बेसन, कटी हुई हरी मिर्च, कद्दूकस की हुई अदरक, जीरा, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, नमक आप अपने टेस्ट के अनुसार डालें, हरी धनिया। अब इन सब चीज़ों को हम बिल्कुल अच्छे से मिक्स करेंगे इस तरीके से। फ्रेंड्स, इसमें हमें पानी पहले यूज नहीं करना है, क्योंकि हम इसे मिक्स कर लेंगे तभी हमें पता चलेगा कि हमें कितना पानी इसमें यूज करना है। ये देखिए, इस तरह से इसे हम मिक्स करेंगे, क्योंकि जो आलू हमारी होती है वो पानी छोड़ती है। अब इसमें हम इस तरीके से थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल करके इसका बैटर तैयार करेंगे। फ्रेंड्स, पानी हम एक साथ नहीं डालेंगे और पानी का यूज भी हम बहुत ज़्यादा नहीं करेंगे। ये देखिए, बैटर बन करके हमारा रेडी हो गया है। ये देखिए, हमारा परफेक्ट बैटर बन करके रेडी हो गया है। बहुत ही कम पानी यूज किया है हमने इसमें। अब हम हाथों में लगाएंगे इस तरीके से तेल हमने लगा लिया है। थोड़ा सा बैटर हाथ में लेंगे इस तरीके से, और इसकी हम बनाएंगे पकौड़ी। और हम अब पकौड़ियों को फ्राई करेंगे। इसके लिए हम लेंगे कढ़ाई में डालेंगे तेल हमारा बिल्कुल अच्छे से गर्म हो गया है। अब इसमें हम डालेंगे पकौड़ी। इस तरीके से हम सभी पकौड़ियाँ तेल में डाल देंगे। एक बार में हम उतनी ही पकौड़ी डालेंगे जितनी कि हमारी कढ़ाई में आ सकेंगी। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हमें सभी पकौड़ियाँ डाल देनी है। हमने कढ़ाई में पकौड़ियाँ डाल दी हैं, ये देखिए। अब इस तरीके से इन्हें हम पलटते पलटते हुए अच्छे से गोल्डन ब्राउन कलर होने तक पकाएंगे। फ्रेंड्स, एक बात याद रखना, हम इन्हें मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे, बिल्कुल भी तेज आंच पर नहीं पकाएंगे। नहीं तो जो हमारी पकौड़ियाँ हैं वो ऊपर से पक जाएंगी बट अंदर से कच्ची रह जाएंगी, इसलिए हम इन्हें मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे, इस तरीके से पलटते पलटते हुए। इसी तरह से हम पकौड़ियों को लगातार पलटते पलटते हुए अच्छे से पकाएंगे जब तक कि इनका कलर चेंज ना हो जाए। फ्रेंड्स, ये पकौड़ी बहुत ही टेस्टी लगती हैं। फ्रेंड्स, आपने आलू प्याज की पकौड़ी बहुत बार बनाई होंगी, बहुत बार खाई होंगी, बट इस बार आप इस तरीके से बनाना, ये बहुत ही टेस्टी बनती है और बहुत ही आसान है इन्हें बनाना। ये देखिए, पकौड़ियों का कलर चेंज हो गया है। पकौड़ियाँ हमारी बिल्कुल गोल्डन ब्राउन कलर की हो गई हैं, मतलब कि पकौड़ियाँ हमारी अच्छे से पक गई हैं। अब इन्हें हम निकाल लेंगे। आपको पास से दिखाते, ये देखिए इनका कलर कितना प्यारा लग रहा है। अब इन्हें हम निकाल लेंगे और जो हमारा बचा हुआ बैटर है उसकी भी हम पकौड़ियाँ इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जाकर के सब्सक्राइब कर लें। ये देखिए, इस तरीके से हम पकौड़ियों को निकाल लेंगे। फ्रेंड्स, ये बहुत ही ईजी रेसिपी है। ये देखिए, सभी पकौड़ियों को हमने निकाल लिया है। हमारी आलू और प्याज की चटपटी पकौड़ियाँ बनकर रेडी हो गई हैं। ये देखिए, ये देखने में कितनी अच्छी लग रही है, खाने में भी बहुत टेस्टी बनी है। आप इन्हें चाय के साथ, चटनी के साथ, सॉस के साथ, जिसके साथ खाना पसंद करें खाएं। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती हैं और खासकर ये बारिश के मौसम में तो बहुत ही अच्छी लगती है। और अभी तो बारिश का मौसम चल रहा है, तो आप इस तरीके से बस 10 मिनट में आलू और प्याज की पकौड़ी बना करके खा सकते हैं। इस रेसिपी को बनाना बिल्कुल आसान और खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। फ्रेंड्स, आप इस तरीके से आलू और प्याज के पकौड़े बना करके ज़रूर ट्राई करना और हमें कमेंट बॉक्स में जाकर के ज़रूर बताना कि आपको हमारी आलू प्याज की पकौड़ी की रेसिपी कैसी लगी है। और फ्रेंड्स, बच्चे हो या बड़े, ये पकौड़ियाँ तो सभी को पसंद आने वाली है, तो इसलिए आप ज़रूर ट्राई करना। ये पकौड़ी जितनी खाने में टेस्टी लगती है उतनी बनाना भी आसान है। ये बस 10 मिनट में बन करके रेडी हो जाती हैं। फ्रेंड्स, आपने आलू और प्याज का नाश्ता बहुत बार बना करके खाया होगा, बट इस बार आप इस तरीके से आलू और प्याज की पकौड़ी बना करके खाना, ये बहुत ही टेस्टी लगती हैं। फ्रेंड्स, जब भी कभी आपको हल्की फुल्की भूख लगी और आपको कोई नाश्ता समझ में ना आए, तो आप इस तरीके से चाय के साथ खाने के लिए आलू और प्याज की पकौड़ी बना करके खा सकते हैं।
ये बहुत ही टेस्टी लगती हैं। सो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारे आलू और प्याज की पकौड़ी की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करना। और अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, सपोर्ट करना एंड हमारी वीडियोज़ को फुल वॉच करना। थैंक्स फॉर वॉचिंग।